आपने ये तो को पूछ पूछ चीज पाया यार ये तो कहीं हो चलते नहीं तो कोई चीज़ें को करने होय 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 क्या करेंगे गाजर अंजीर लगे हुए तो कहने नमस्ते कंबल लो कमल ने तो कहीं हो फिर मुड़िए कोटी हाल तक को माशाल्लाह अबे तंदूरियां चूल्हे पे भी जो तैयार हुए थे अस्सलाम वालेकुम उम्मीद कर रहे हैं सारे भैन भरा ठीक ठाक हो सो अल्लाह ताला ने हिफ्ज़ो ईमान विच हो जनाब अली अज अस ब्लॉग बनाया घर ही के बनाने का मकसद है अज हुई है बड़ी बेहतरीन बारिश यकीन मनो मौसम ठंडा ठार हो गया आ असें कियां ना अपन भैन भरावां शेयर करा तो अज तुसा कि अपना अस महल्ला ही दसा पूरा बारिश हुई है यकीन मनो इतनी खुशी हुई है गर्मी इतनी ज़्यादा सी पिछले दिहाड़ियां च तो अज बारिश हुई है मौसम जिसके आने ना ठंडा ठार बर्फूला हो गया फिर मैं तो अकील साहब बस चलो एक ब्लॉग बनाने तुसें दसने उस तो पहले अगर तुस अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो और ना जो घंटा जाना करना उसकी लाजमी जरा दबाओ के अच्छे वीडियो तुसा लभी जान बाकी अस चलने तुसा कि अज अपना पूरा अस ग्रां दसने मौसम के बारे भी दसने तो अस नाल ही रहे घरों अपने सारा जो नज़ारा चेक करा था बहुत ही बेहतरीन मौसम हो गया ने बैल जी लगी हुई है ये अंगूर होनी है ठीक है किसी ने अंगूर लगने होने खाते पीते तो लगने होने फिर जनाब है तो अज वाला प्यारा मौसम है सड़क ने ये तो को तुसा बहुत ही सुहाना नज़ारा यार यकीन मनोगे अज तक कितना दिल बाग बाग हो जाना यार चलो जी वकील साहब चलेगी हाँ जी वकील साहब देख लीजिए बड़ा चक्कर है उस तो बाद तुस इतों तको चक्खड़ बहुत ज्यादा आ ये तो कोई सारा पूरा अपना जरा दरिया जितना एक ग्रां आ इतना तको हाली ये कोठियां तको माशाल्लाह बड़िया बेहतरीन और सोहनिया सोहनिया उस तो बाद जनाब इधर तको इधर भी तको बाकी अस जने दसने ये इतने बरोड़ा लगे जाने सने भी तको तुसा आप सनिया बड़ी मंजने तकी सकने हो फिर मुड़िए नाल उसनी कट्टी है जिसकी आने ने उसनी तिही है अकील साहब यह गल है उस तो बाद जनाब सनिया कुकड़ियां तको सील ते नसी इसने नाल बच्चे भी हैन ये तको हाय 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 मजीद तुसा की कुकड़ियां कुकड़ दसने सोहने सोहने दाबड़ा ने ठीक है ये समझने हो दाबड़ा ये दाबड़ा फ्रेश हुई कील साहब है तो कौन नातियां तोतियां ये कमनी की आया जी सर्दी लगी है ना हां जी जो इसने वास्ता कंबल लो कंबल ने बस कंबल यार सही है ये तो कोई सनिया बकरियां ने ये बड़ी बकरी ने ये फिर भी बरोटा छोटा ये फिर भी छोटा बरोटा आ फिर अस कुकड़ियां कुकड़ रखे हुए तको माशाल्लाह नस्ली कुकड़ियां कुकड़ पता नहीं रजे में तो नहीं आई रही या क्या वजह दो इधर फिरने लगे हुए कुकड़ कुकड़ियां कट्ठे करते हैं तो कोई चीज़े कुकड़ ने पर इन चीज़ा कुकड़ा ने तुसें ऐसा फवायद बान तो तुस हैरान हो जो इन्होंने इतने फवायद ने जनाब उन्हें चीज़े कुकड़ जिस करे हुए हैं तावीज़ धागा टूने ते चीनी ने उन्हें ये भी बुझी गिनो तो जे कुछ संगलू चिट्टे कुकड़ ही नैन देसा महंगे तो चे गिनो ये तो को कियां के आनंद चिट्टे कुकड़ जिस घर अज भी वैन उसने भी तावीज़ नहीं होने ये बड़ी नायाब चीज़ है कियां कि हर कुछ ने घर चिट्टे कुकड़ होने भी खोनी ये मैं तुसें दसां कुकड़ी अपने बच्चों की किस रच पाया आ ये तो कने हो आपू सीजी गया है लेकिन बच्चे नहीं सीजन दिते अगर बीड़ी ना तो इन्हें तुसें बच्चे भी दसने ये तो को ये सारे बच्चे ने इसने 5 बच्चे ने इसने
छोटे छोटे बिल्कुल हले वकील साहब की गड्डी फसी गई है ये गया जी हाय हाय अपने गड्डी फस रहा है वकील साहब फसी गए उस तो बाद जनाब वकील साहब ने तो कौन पैर उस तो बाद तुसां की दसने वाला क्या है एक बूटा दसने इसकी आने ने अंजीर ये अंजीर होना बूटा ने तो को मजीद तुसां की में अंजीर लगे हुए भी हो सन तो भी दसना लगे हुए तो केने ये होने ने अंजीर ये तो ये बाड़िया होने ने बिल्कुल लेकिन ये बूटा अंजीर आया इन्हां की अंजीर आखने ने ये सनो छोटा या बरोड़ा है तिमर होना बूटा ने तो को इन्हां की तिम्बर आखने ने ये फिर ये टाइम मालते होना थोड़ी बहुत सब्जी भी इत्थै लगी हुई है उस तो इलावा ये सना मकान है तो को मरूदाना भी है बिल्कुल जी मरूदा जी का साहब जई रहना अपनी बकरियों कोल बिल्कुल जी ये हो तो जी ये तो कोना जी बकरियां जी इतनी नहीं ये तो माशाल्लाह जी बहुत ही ज्यादा बकरियां ने ये तुसां की दसा है बकरियां साड़ियां नहीं ने वकील साहब तुसे झूठ मारिया है बड़े झूठ ले रहे ये बकरियां जड़ियां ना असा ये तक ने मक रही हुई है ते उठी ही इत्थे ते इन्हां की मोड़ी लासा बाहर वकील साहब मैं तुसें बाई गने जड़ा कस सापनियां असां जेह्ड़ियां घर त्रै पैह्ले दस्सियां उ'ऐ हुआ ने दौड़े जी वकील साहब दौड़े दौड़े बिल्कुल हूँ वकील साहब ने डिप्टी लगसी जनाब वेला ये बकरियां मोड़िया करना छिच पुछ पुछ छिच यही मोड़ो ना हेलो ओ गए जी ओ वकील साहब दबियां बकरियां सारियां लाई खड़ियां ने तको हाय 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 यकीन मनो वैसे जी असली रौनक है ना इस मान माला नाली होनी ने तको ये अज्जड़ पूरा तको हाली ये भी मिगी लगना कुसै एक बंदे नहीं होन जेह्ड़ियां कट्ठियां चरी दियां न हाँ जी चिच पूछ ओ पूछ चिच ये फिर साढ़े दलिया भी जित्थै बहुत ही पुराने मकान ने ये तुस तको काफ़ी पुराने मकान ने इन्होंने हालत वगैरह तुस तको की अजी हुई है उस तो बाद अगर तक्या जाए तुसां कि मैं अज अपना मकान इत्थूं दूरों भी दस्सी ओड़ना ये जेह्ड़ा मकान है साढ़ा ने इस तो नाल जेह्ड़ा परे चौधरी मजहर साहब बनाया उस तो पिछे जी मुट्टी दिसनी है मास्टर रहमान साहब की कोठी है ये सी जी कोठी दिसनी है रमीर साहब की है इतों तुसा पूरा माशरा तो मौसम कितना हाल सोना आया साहब जनाब पैर वगैरह धोई रहे भरे गियां ने किस तरह फसे हो चिकरे ये देखो जनाब ये मुड़ा जड़ा चिकरे फसया आ बकरियां ने मुगर लगे सी अड्डियां नहीं हालत कस्सी भी चची दा पानी इया गल है मौसम ने बारे क्या पाने हो जी जनाब मौसम ने बारे जी पाने माशाल्लाह बड़े टाइम तो बाद अज बारिश हुई है असां भी बड़े खुश हाँ कि इत्थै बारिश कौन सी होनी गर्मी सी बहुत ज़्यादा तुसां की भी सारा असां दस्सेआ आ मसीद भी दस्सां कि इत्थै मौसम किया जाए फिर अज असां मक्कां भी रही ओड़ियां उस तो बाद जनाब वेली बारिश भी मगरू होएगी चंगा होया कि बारिश हुई है बारिशें नाल जेह्ड़ा मौसम भी ठंडा हो गया सर्दी लगी हुई ने अज बिल्कुल जी बिल्कुल जी बाकी जेह्ड़ा ना तुसां की मजीद भी दस्सने लगे असां बाड़ियां अज रहियां ओह् भी तुसें दस्सने इंशाअल्लाह तुसां असां नाल ही रेह् ते तुसां की अगला ब्लाग भी जेह्ड़ा ना असां दस्सने पूरा मलाज तुसें दस्सने अपना है जी एक अकील साहब दा घर है तको बिल्कुल जी उस तो बाद जनाब इधर ये जेह्ड़ी कोठी है ये हमारे चाचे दी कोठी है जी बिल्कुल जी मास्टर रहमान साहब दी कोठी है उस तो बाद ये जेह्ड़ा आ साढ़े ताए ने घर है सामने ये कोठी उन्होंने तैयार होनी उस तो बाद जनाब इधर जी है ये तुम हथ टको असाने जड़ियाँ आने ने ना गाउनियां रौनक ये तुस तको खाली
और अज मौसम खाली तको कि मौसम कितना सोहना आ। बाकी तुसें मजीद दसने तको टैंपों में पानी खलते आए तक क्या ने इतनी बारिश हुई है। उस तो बाद जनाब इधर तको आए हाय जनाब अस उठी हैं इधर और कोठी कोल असें कियां ना तुसें कोठी दसी जाए कोठी हाली तको माशाअल्लाह कितनी सोहनी लगी है। पहले तुसें मैं एक दसी सी पूरा जरा ना इसकी कौन सी रंग शंग नहीं सी होया हूँ तुसें तको बड़ी बेहतरीन और सोहनी लगी रही है। मजीद इसने एक वीडियो मैं बनासा पूरी डिटेल नाल ते तुसें फिर मैं दसा। बाकी जाने अंदर जाकत लगे हुए कम वगैरह आए बट्टे लगे हुए ने ये बट्टे जेह्ड़े अस इधर आंदे सन यही अस व्लॉग बनाया सी तुसें दस्सेया सी वो बट्टे इत्थै लाए हुए ने। उस तो बाद जनाब ये तको इत्थै ना गार्डन वगैरह ने और रंगा दियां बाजियां वगैरह इत्थै जियां कि लगे हुए अंदर रंग वगैरह लाए दे तको जनाब ये सारे रंग लाने में लगे हुए थे। तो मजीद कासम साहब तैयब साहब फिलिंग वगैरह करिए इतना मुड़े मैं जिसम में आ जाए। तो उस बाद जनाब इतना उन्हें लगे हुए सुनकुण ला जनाब रलीज साहब मप वगैरह मारी दे तो बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं जड़ियां डैशां भी ज़्यादा लोग इत्थै नहीं मार रहे हैं। हाँ उत्थै जेह्ड़े मातड़ी थैशने न फिर उन्हें लगी लोग इसने कोई शक नहीं कोई शक नहीं इसने इत्थै लोग बिल्कुल जी जेह्ड़ा कम्म करने आह्ला बंदा होई जाना कि माड़ी वीडियो इन्हां दा बनना मतलब कि जेह्ड़ी कम्मै बिच कोई शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए बंदे की कम्म करो तुसां की मजीद कोठी पर व्यू करासां कि कितना ही ज़बरदस्त व्यू है तुसां तकसो तुसां दिल इत्थूं बाग बाग होसी ये तको तुसां इत्थूं असां पूरा दरिया दिसना है तो क्या ने फिर मुड़ियै असां इत्थै नीचे दर्स ने ला उस तो बाद जनाब ये सर्विस स्टेशन ये फिर असें अपनी जी ब्लॉक फैक्ट्री है इत्थै टेक्सटाइल टाइल वगैरह हर चीज़ इत्थै बनी है। ये वेल्डिंग वाली दुकान है इत्थै उस तो बाद जनाब ये अस्पताल है इत्थै उस तो बाद इत्थै तुसें तको ये जनाब असें चौधरी क्यूम साहब की कोठी ने उस तो बाद मजीद एक कुंड जगह का नाम आया इसकी कुंड आखने ने इधर भी तुसें तको। फिर अज मैं क्या बोलना कि मौसम बहुत सोहना आया यकीन मनो कि बड़ा ही बेहतरीन मौसम है। ये फिर नीचे जी है शाप आ हाजी सफदर साहब ने ये तको पूरा जरा ना उस तो बाद जनाब इधर ये तको हाय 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 फिर इत्थूं तुसां तको बड़ियां रौनकां ने बिल्कुल अपने दरसा कोल उठिए तको ये सारा दर्स ने दरिया बिच ये तक सकने हो। उस तो बाद अज बाजार भी बंद है बारिशा की वजह तो इयां कि बारिश हुई है ना उसकी वजह तो अज बाजार भी बंद है। बाकी ये इत्थै पकौड़े समोसे की छाप ने उस तो बाद तुसें जेह्ड़ा ना असां मजीद दस्सने आं ये इत्थै जनाब असां अपनी ब्लॉक फैक्ट्री है जिसने टाइलां वगैरह ये टाइल है तको पंजा सत्तां किस्मां दी टाइल है इत्थै। उस तो बाद जनाब ये तंदूरियां ये निक्की तंदूरी है ये तंदूरी ला फरमाने जिन्हें तंदूरी बननी है ये तको ये जिसने भी जिस नाला माल मिक्स करने होना ये होने
उस तो बाद जनाब ये बड़ी तंदूरी ला फरमान है ये चूल्हा फिर मुड़िए भी टाइल है ये देखो ये पिया लाने वाली जेह्ड़ी टाइल होया ये फिर मुड़े इत्थै चूल्हे पे भी जेह्ड़े त्यार होए पे ये फरमे ने इ'नें टाइलां दे ये हुन जदीद फरमे उठी न सारे। उस तो बाद जनाब इधर ही तक होए चूल्हे ये जनाब ये टाइल तको। उस तो बाद जनाब इधर ये तुसां तको ये ब्लाक वगैरह ब्लाक भी जेह्ड़ा इत्थै ने 3-4 किस्मां लाया निक्का आया बड़ा आया उस तो बड़ा आया एक महाली डेढ़ियां लाया ये तको। उस तो बाद जनाब इधर भी टाइल टिकी हुई ने इट नमा टाइल होनी है ये तको। उस तो बाद ए जेह्ड़ी मशीन ने ये जेह्ड़ी है टैप टाइल आह्ली है। उस तो बाद जनाब इधर तको अज सफदर साहब की दुकान फिर मुड़ी जनाब इधर तको ये तको दुकान हाली तैयार हुई। उस तो बाद इत्थों असें दर्शा दा नज़ारा हाली तको आए हाय हाय इत्थै हून असें आ रहा पैह्लें लकड़ी दा आरा जेह्ड़ा खत्म होई गेआ आ हून फिलहाल बंद ही है। इत्थै ने सर्विस स्टेशन ये फिर नाल जेह्ड़ा इक कब्रस्तान है ये फिर रेहड़ी है इ'यै गल्ल है ये रेहड़ी ने तको।